चलो स्टार्ट करते हैं 3, 2, 1 चलो। हाय एवरीवन, तो डिपेंड्स ऑन पोल मैं नया यूट्यूब चैनल क्रिएट करने जा रहा हूँ। तो यस, सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। तो आज का चैनल पे पहला वीडियो होने वाला है जीटी मॉडिफिकेशंस। यस, हम जा रहे हैं जीटी में कुछ ऐड करने वाले हैं ना, तो अभी बने रहिए। हम एग्जॉस्ट दो तीन चीजें चेंज करने वाले हैं, तो उसका वीडियो है ये। तो अभी पहले जाएंगे हम लोग बाइक को क्लीन करवाने के लिए और उसके बाद में हम लोग, और ये हम लोग घर पे कर रहे हैं, कहीं मैकेनिक के पास नहीं जा रहे, तो एक सबसे बड़ा रिस्क है आज। हम मैकेनिक है और हम ही इंजीनियर है और हम ही राइडर है और हम ही ब्लॉगर है। तो चलो निकलते हैं, और तब तक आप लोग सब्सक्राइब कर लो नए चैनल यार, जल्दी जल्दी, और अपने दोस्तों को शेयर कर दो। चलो बाय बाय। दो भाई दोनों तबाही निकल पड़े हैं जीटी की तबाही करने के लिए। सुनाते हैं आपको एग्जॉस्ट नोट भी उसका थोड़ी देर बाद होगी भाई, बहुत कड़क आज होगी। ब्रूम ब्रूम ब्रूम, रियल ब्रूम ब्रूम तो आज होगा। रेड रूस्टर। हालत बड़ी खस्ता खस्ता हो गई है इसकी, देखो पूरा। एक बार थोड़ा क्लीन करवा लेते हैं, उसके बाद में हम इसका ऑपरेशन स्टार्ट करेंगे आज। तो चलिए। Wanna get down for the night here, D-man. I just wanna feel, wanna breathe, wanna live it. एंड फाइनली वो मोमेंट, अभी गाड़ी क्लीन हुआ, अभी जा रहे हैं हम लोग एंड अपना रेडिस्टर एग्जॉस्ट सब उठा के निकलते हैं और करते हैं फिट और सुनाते हैं आपको साउंड। तो चलिए, अभी मेन काम बाकी है, बनते मैकेनिक। बाय। क्या ला रहा है भाई ये सब, क्या ला रहा है? जारविस की आज गोली निकालते हैं। फाइन वाइन लग जाएगा भाई, ये सब मत कर। हाँ, ये पैकेट है, स्पेसिफाइड से मैंने मंगवाया था। और कैची लग पाटिल का क्या आ रहा है वो, निकाल रहे हैं। क्या कैचे की जरूरत पड़ेगी तेरे को, इससे चाबी ले ले। अरे वो तो ठीक है, ये एयर फिल्टर को संभाल लेना बस। मारूंगा। ठीक भाई, जानवर। अरे उसको मत खोलो, ये नहीं सुनने वाले अब। इसके ऊपर, यस, इसके ऊपर लगा के चेंज करते हैं ना, इसके ऊपर। हाँ कर सकते हैं, कुछ देख चाबी दे। ये ले चाबी है ना, ये कहीं पता चले कुछ और ही आए। अरे उल्टा नहीं है, उल्टा नहीं है। ओ भाई ये मैकेनिक लग गया, अभी पता नहीं क्या करेंगे आज। तुम में से मैकेनिकल इंजीनियर कौन है? कहीं कुछ नहीं लग रहा। ऐसे को इंजीनियर होना लाउडा। अबे एलन की है ना, कुठे एलन ये बाहर एलन की वाला है। तो उसको क्यों खोल रहा है? उसमें थोड़ी एयर फिल्टर है, फिर कहाँ है? उस साइड है। ये कैसे हो गया? यही से खुलेगी। तो अभी इसके वाला, ये वाला नट खोलना पड़ेगा अभी हमें। छोटा वाला नट कुछ डाले बैठ। ये नट कुछ है। अब ये नट कौन से है बहनचोद, ये दो जो पड़े हैं। होंगे, रख ले। नाउ ये वाला पैनल खोलने के लिए हमें वो वाला नट खोलना पड़ेगा। खुल गया। ये ये होगा गाड़ी का पोस्टमार्टम। इसको थोड़ा पुश करके ऊपर वोल्ट बराबर रखना बस, एक ही जगह पे रखना बस। ये वाला होता है रॉयल इनफील्ड का स्टॉक वाला, मुश्किल से 350 का आता है साला। ये कितने का लिया? वो होगा 2,500-3,000। इसको अनबॉक्सिंग करो लाउडा। कहाँ है? ये रहा, इसी साइड से है ना, ये ऊपर से आएगा। हाँ बराबर फिक्स कर। ये लड़ा और प्लग का पता है मुझे।
मेरी गाड़ी के बोर्ड खोले गए। मैकेनिकल इंजीनियर ऑन ड्यूटी। चलो अपना एयर फिल्टर लग गया है। अभी बात ये थी कि ये वाला पैक होता है, ये वाला तेरे को बता रहा, ये वाला पैक होता है तो ये पैक होता है, एयर फ्लो नहीं जाता है। अभी ये पूरा ओपन रहेगा ऐसे। ओके। ये खराब नहीं होता पर जल्दी पता है ये वाला। इसकी लाइफ साइकिल बहुत अच्छी है। और ऊपर कंप्रेसर मारेगा निकल जाएगा बड़ा। बहुत गर्म है लौड़ा। ये सब भर के पूरा ओह, सर फूटा। चोट लगी है भयंकर वाली, माथा फुट गया रे। पता नहीं ये लोग खोल पाएंगे या नहीं, मेरे को अब डाउट आ रहा है कि एग्जॉस्ट लगेगा या नहीं। भगवान भरोसे। चलो खोल दोगे ना? मैंने चुकी है गाड़ी। लेबर चार्ज 700। बुलडॉग का हुआ लेबर लेबर चार्ज 700 रुपये। अभी बुलडॉग का वो अप्लाई किया है हमने, और मेटल साइनिंग का। पता नहीं साइन करेगा नहीं, मेरे को विश्वास नहीं लग रहा है साइन करेगा, मेरे को भी नहीं लग रहा करेगा। है ना? भी नहीं किया, अच्छे से नहीं करता इतना। आज थोड़ा टाइम देके देखते हैं, अच्छे से रगड़ते हैं, देखते हैं कितना अच्छा रिजल्ट देता है। इतना मुंह पे इस साइड का इन्होंने खोल दिया एग्जॉस्ट बड़ी हिम्मत करके। लौड़ा मैंने खोला है। अच्छा तूने वैसे पार्टी देगा नहीं, अभी पार्टी देगा ना, इसने बोला था एक बार में खोल दिया तो। भाषा का कम यूज करो यार, नया नया चैनल है, पहले दिन ही गाली खिला के भगवाओगे क्या? ऐसा ही बना अनफिल्टर्ड ब्लॉग ऐसा करके। अरे वो तो अनफिल्टर्ड ही है। चलने दे गाली बेंच देखेंगे। देखो ये पूरा खोल के रख दिया इन लोगों ने। अरे मैं बहुत गांड में मेरे चूल्हे गाड़ी चालू करने की। अब नहीं, इसको मत करना सच में, वो इंजन परफॉर्मेंस पे इफेक्ट पड़ता है। क्या इंजन चेंज कर लेंगे। ते अभी इंजन वारंटी भी नहीं रही। रुक जा मानेंगे नहीं लेके ये आते लोग, हैं ना राहुल ये। बट ओए आवाज सुनाते हैं बिना। ओए मुद्दे इतना मुद्दे भाई। मेरे को यही साउंड सुनना था कब। मजेदार है ना? एक बार मैं भी सुन ही लेता हूँ, जब इतना जा ही रहा है तो एक बार मैं क्यों नहीं। इंजन खुद ही रहा तो मैं भी मजा आएगा। अभी रेड रूस्टर में देखते हैं। चलो फाइनली अभी लगाने का टाइम। इस साइड का लगा देना पहले। कौन सा साइड का है? अरे वो साइड दोनों का सेम चल जाएगा, ये आएगा ना लौड़ा अंदर। हाँ तो वो घुमा के देखना, ट्राई करते हैं। इसके नट बोल्ट अलग से दिए वॉशर के साथ। ये पिक्का होता है, ऐसे आएगा ना, ये ऐसे आएगा ऐसे आएगा। ये ऊपर का क्या है? वो हीट यहाँ के लगाने के, वहाँ पे जो वो क्लिप लगेगी ना, वो वाली क्लिप कहाँ है? अरे वो सपोर्ट के लिए लगेगा नहीं वो क्लिप थी ना। ए यस तूने निकाला था वो वाले। भाई मेरे ऐसे। नहीं चलाऊंगा तो मैं लौड़ा पे लौड़ा जैसा सिर्फ गांड मस्ती कर। चलो ओम भगवान विष्णु, बस चालान ना कट जाए। लौड़ा कटेगा। चल इसी का है ये वाला। लेकिन छोड़ ना इसको ऊपर कर, चले थोड़ा, इसको थोड़ा पीछे ले, थोड़ा पीछे ले। बस घुस गया। इंजन क्लीनिंग चमक रहा है, मतलब रेड बुल वर्थ इट है। रेड बुल नहीं है, बुलडॉग। बुलडॉग वर्थ इट है भाई, इंजन इसने चमका है। और ये अपना रेड रूस्टर। ए हट रे कालू, नजर आ रही है तेरी चमक हट रही है, हटना साले। मैं डाल दूंगा वीडियो में, गाली दे ले फिर मत बोलना कि डाला क्यों, कंटेंट के बीच में डाल रहे तो फिर। ज़्यादा का प्रॉब्लम दादा? ज़्यादा का? ये क्लीन हुआ भाई बिल्कुल मस्त तरीके से। एग्जॉस्ट चेंज कर दे गाड़ी का। क्या भाई लग रही है अभी। हाय मैकेनिक, कितना बाकी है भाई? ये एक और बाकी है अपना, इसके बाद में अपना काम खत्म। और कुछ थोड़ी चेंज करना है इसके बाद। चलो अभी थोड़ी देर में ये ऑलमोस्ट हो चुका है काम। अभी आपको डायरेक्ट साउंड सुनाते हैं थोड़ी देर में। 1 2 3 खत्म। बाइक रेडी है और अभी साउंड सुनाते हैं विद डीबी कलर। चलो स्टार्ट करते हैं। 3 2 1 चलो। Let's go.
यस भाई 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 अभी उसको खोल लो ना। नीचे डालो नीचे। अभी एलन की निकालते हैं, फिर इसके बाद में लेते हैं विदाउट डीबी किलर साउंड। 1 ठीक है 2 डीबी किलर स्टार्ट कर 3 3 2 1। अरे चाबी नहीं लगा मेहनत काम आई। 4 मजदूरों की मेहनत मेरी मेहनत है लौड़ा। स्पॉन्सर तो मैंने किया ना। वाह वाह वाह। चलो अभी अगर किसी को मैकेनिकल की जरूरत है तो हम तैयार है। अब हम गाड़ी ठीक कर सकते हैं। रेड रोडस्टर का अगर किसी को भी एग्जॉस्ट चेंज करना हो तो हमसे कांटेक्ट करें। 0007 चलो मोबाइल नंबर। अभी थोड़ा रोड पे वीडियो बना लेते हैं। चलो अभी आपको बाहर रोड पे एग्जॉस्ट नोट सुनाते हैं, थोड़ा सा आगे चल के। अबे हाँ तो भाई कैसा रहा? ए कड़क भाई, इतना कड़क साउंड आ रहा है यार। तो अभी के लिए हमारा पहले व्लॉग का काम खत्म हो चुका है और मेहनत रंग लगी। और जो लगाया है, जो साउंड है, हाँ जो रिएक्शन है, R15 वाले की रिएक्शन जब वीडियो पे डलेगी भाई तब देख लेंगे। बस अभी के लिए ये व्लॉग यही खत्म करते हैं भाई हम लोग। और नया चैनल है तो प्लीज शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट, लाइक कर देना। देखते हैं पहले वीडियो से हम आपका कितने सपोर्ट ही से- हमारे लिए मोटिवेशन लाता है, बहुत ठीक सारी है। मोटिवेशन लाता है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिप पे। तब तक के लिए बाय बाय। बहुत जल्दी आने वाला है नेक्स्ट वीडियो, बहुत जल्दी। बहुत जल्दी मरते मरते बचाऊं, अभी ट्रिप खत्म हो जाता तुम्हारा, इसलिए बोल रहा हूँ जल्दी से सब्सक्राइब कर लो।